अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। अभी एक मैं ट्रक चेक करने हूँ, मर्सिडीज़ बेंज हैवी ड्यूटी। मर्सिडीज़ बेंज में इश्यूज़ ये है कि ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। ठीक है, इग्निशन ऑन है बट गाड़ी का मसला है स्टार्ट। इन्होंने गाड़ी के पंप, फ्यूल पंप, इंजेक्टर वगैरह, ECM, इमोबिलाइज़र सब चेंज किए बट गाड़ी नॉट स्टार्ट। कीज ऑन। गाड़ी को करते हैं डायग्नोस। लोकेशन इन मस्कत, ओमान। ये है गाड़ी का फ्यूज बॉक्स। गाड़ी को भी हम डायग्नोस करेंगे हैवी ड्यूटी टूल से। काफ़ी सारे कंप्यूटर हैं इसके अंदर, अल्हम्दुलिल्लाह सारे पिक हो गए हैं। कर लें जी। गाड़ी के अंदर काफ़ी सारे कोड हैं। इंजन कंट्रोल मॉड्यूल डायग्नोस करेंगे। ओके जी, डायग्नोस जाएंगे रीड फॉल्ट कोड। रीड फॉल्ट कोड में इसके ये शो हो रहे हैं। अभी इंशाल्लाह इन कोड पे हम करेंगे काम और हमारी गाड़ी हो जाएगी ओके। स्पेशल फंक्शन, पैरामीटर्स, रिप्लेसमेंट ऑफ स्टार्टर करंट ओनली वैलिड फॉर जर्मनी। ओके जी, कंट्रोल मॉड्यूल पैरामीटर। ये वीडियो आपको मेरे पेज पे मिल जाएगी कंप्लीट। पानी थोड़ा डालना डालेगा। एक मिनट, कंप्यूटर पकड़ा हुआ है। अच्छा, डालता है, एक मिनट। इस गाड़ी में मैं जो काम करके जाऊंगा उसका वीडियो आपको मिलेगा मेरे पेज पे। इंशाल्लाह गाड़ी आपको हो जाएगा। डीजल लेके आया। डीजल की आप लेके आए, इसको की लगाएं। इसमें तो कुछ भी नहीं है, डब्बा रखा हुआ था। क्यों उसका टैंक में डीजल है? पैप टैंक का नहीं लगाया हुआ ना इन्होंने। कल बोला नहीं गेज खराब है अबदाई है। अबदाई कल बोला नहीं था तुम्हारा। क्रैंक करें, स्टार्ट करो। हाँ स्टार्ट। भाई अभी डीजल के पाइप नहीं लगे हुए। ओके, डीजल की पाइप लगाएं। डीजल का पाइप लगा, टंकी में डीजल ही नहीं है। हाँ
ओके डीजल चाहिए अभी है मैं अभी डायग्नोस करेंगे रीगेन रीड फॉल्ट कोड्स क्लियर फॉल्ट मेमोरी हो गए जी हमारे कोड क्लियर। ये हमारे इसमें स्पेशल फंक्शन है राइटिंग ऑफ द विन रीडिंग विन एक्चुएशन टेस्ट सिंगल सिलेंडर। अच्छा जी चेक करो ठीक है जी। अभी इस कोड पे हम काम करते हैं और इंशाल्लाह हमारी गाड़ी ओके हो जाएगी। किसी भी गाड़ी में कंप्लेन हो आप हमसे कांटेक्ट करें। मस्कत मान एंड इस्लामाबाद। गाड़ी में मुश्किल थी क्रैंक सेंसर की। क्रैंक सेंसर हमने चेंज किया बट नो इसमें प्रॉब्लम थी इसकी वायर की। इसकी वायरिंग में प्रॉब्लम थी। वायरिंग अभी ओके की है दूसरी वायर डाली है इंशाल्लाह गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। ये ला अभी भी शक्ल से यार चलो ठीक है फिर लाने का शक्ल रखी बैग से ले बस शोए माशाल्लाह जी अल्हम्दुलिल्लाह ये गाड़ी ओके हो गया। गाड़ी का मसला था वायरिंग का अभी फॉल्ट भी क्लियर हो गए। ट्रक स्टार्ट है। किसी भी मशीन का काम हो आप हमसे रब्ता करें। मर्सिडीज मान एनी हैवी ड्यूटी ट्रक कॉन्टैक्ट मी अना शक्ल कुल गया खलास अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह सारा रोक। हाँ सुडानी मियाँ